LG Chocolate BL20 Disassembly, स्क्रीन प्रतिस्थापन और मरम्मत। अपनी पीठ को कवर, बैटरी, सिम और मेमोरी कार्ड निकाले। 6 शिकंजा हटा दिया जाए। नीचे की परिक्रमा की जरूरत है। कुछ चारों ओर बैटरी डिब्बे फोन के बाकी हिस्सों से इसे जारी करने के शामिल होने के लिए एक क्रेडिट कार्ड की तरह चला रहे हैं। बैटरी डिब्बे के साथ हटाइए। अपने फोन को नीचे की तरह दिखना चाहिए। 3 रिबन कनेक्टर्स परिक्रमा काट दिया जाना करने की जरूरत है। प्रत्येक एक प्लग और सॉकेट तरह से देता है। बस चुप हाल चलाना करने के लिए हर एक लीवर अगले कैमरा तीर द्वारा संकेत अप लीवर। यह एक रिबन से सर्किट बोर्ड से जुड़ा है, लेकिन यह स्थिति है लेकिन 2 तरफा टेप में आयोजित है। तुम बस 2 तरफा टेप जारी करने के लिए की जरूरत है। सर्किट बोर्ड से यह मत काटना। अब आप एक और रिबन और कनेक्टर जारी करने के लिए सर्किट बोर्ड को स्थानांतरित करने के लिए सक्षम होना चाहिए। फिर यह एक प्लग और सॉकेट तरह से देता है। कनेक्टर सर्किट बोर्ड से दूर लीवर हाल चलाना। सर्किट बोर्ड अब नीचे के रूप में दिखाया गया है, ढीला हो जाएगा। स्लाइड खोलें और आप 4 और शिकंजा देखने के लिए सक्षम हो जाएगा। नीचे की परिक्रमा की इन शिकंजा निकाले। वहां फोन के शीर्ष पर एक आवरण है। ये 2 तरफा टेप के साथ जगह में आयोजित किया जाता है और आपके रूप में नीचे दिखाया गया है। इस फोन से दूर जिज्ञासा करने में सक्षम होना चाहिए। अब आप 2 और शिकंजा की पहुंच है। हटाएं। इन स्लाइड हिस्सा अब मुक्त हो जाएगा, नीचे के रूप में दिखाया गया है। अब नीले टिप 2 और रिबन नीचे तीर द्वारा संकेत हटाने काट दिया जाना करने की जरूरत है। कनेक्टर्स पिछले चरणों में लोगों से अलग हैं। वे सिर्फ कनेक्टर्स कर रहे हैं। बुलाया और काले हिस्सा ऊपर ले जाता है और नीचे खुला और एक काज पर बंद हुआ। कनेक्टर्स बंद कर दिया जाएगा जब आप नीले टेप निकाले। वे नीचे तो आप देख सकते हैं, जो जिस तरह से वे ले जाने के लिए तस्वीर में खुला दिखाए जाते हैं। बड़े नारंगी रिबन स्क्रीन के पीछे से दूर खींचो, नीचे में दिखाया गया है। इसके बाद करीब 20 सेकंड के लिए एक गर्म हवा बंदूक या ड्राई के साथ पर्दे के पीछे की गर्मी। अब दिशा तीर द्वारा दिखाया में आवाज खींचने के लिए और स्क्रीन थोड़ा उठाना चाहिए। आप इसे बाहर लिफ्ट करने की इजाजत दी। अब आप एलसीडी स्क्रीन से हटा दिया जाना चाहिए था। दोबारा के लिए पूरी प्रक्रिया उल्टा। आप इस डिसअसेंबली गाइड उपयोगी पाया गया है। formimobile.co.uk का समर्थन और उपकरणों और भागों हमारी साइट से जरूरत आदेश कृपया हम दुनिया भर में शिप करते हैं।